ट्रैफिक है ना काम के रास्ते में। चलो भाई चलो। पापा का बर्थडे तो विशिंग यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे डैड। मस्त लग रही है ना कि उसको वो बर्ड सूप ना करे या मारे ना मात। She has got मूंगफली, I don't know what it is called in English भाई, आपको नहीं पता है। So in Hindi we say oh it's peanuts. So it's peanuts. We got ट्रैफिक है ना काम के रास्ते में। चलो भाई चलो, लेट हो गए। चलो let's go. Hello friends, welcome to my YouTube channel. This is your Mayur Kemchandani. A very good afternoon to you guys. कल रात को बहुत ही लेट सोए थे, अराउंड 2ish, और आज सुबह ऑफिस आना था 7-7:30 बजे उठ के, तो सुबह रिकॉर्ड करने का टाइम मिला नहीं क्योंकि बहुत लेट हो गए थे। नाउ इट्स अराउंड लंच टाइम। बहुत थक भी गए, आँखें ही नहीं खुल रही। देखो कितनी पफी आइज हो गई है, काले काले गड्ढे बढ़ गए हैं भाई साहब। टाइम फॉर अस टू हैव सम लंच। फॉर लंच आई हैव गॉट सम कैरेट्स एंड एप्पल्स। थोड़ा हेल्दी भी रहना ज़रूरी है। कल रात को खाया था मटन सब्जी और रोटी और नान, तो कल रात को हैवी हो गया था। अपना लंच थोड़ा लाइट करेंगे, वापस चलेंगे काम पे। अभी बैठते हैं, कुछ देखते हैं, घर पे बात करेंगे। आज मेरे पापा का बर्थडे है, तो विशिंग यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे डैड। ऑस्ट्रेलिया में पैसा बहुत है लोगों के पास, यहाँ पे एकदम बढ़िया कमाते जाओ, छापते जाओ, मौज करो, मौज एकदम मज़े करो। हमारे ऑफिस में वो दिन एक बर्ड है, बर्ड सूपिंग होता है। बर्ड सूपिंग क्या होता है कि भाई एक पक्षी है भाई एक बर्ड है जो सबको ऐसा आके माथे पे मारता रहता है। तो एक बंदे को बेचारे का खून निकाल दिया था उसने। तो भाई ये अपना हॉट टॉपिक है, ये वाला यहाँ पे दिखाता हूँ, अगर होगा अंदर तो दिखाता हूँ शायद। ये आपको नेस्ट दिख रहा है, इसको बुचर बर्ड बोलते हैं ये लोग। हाँ, तो भाई ये बुचर बर्ड ने पूरे ऑफिस को परेशान कर रखा है। जो भी नीचे आता है उसको वो सूप करता है भाई, माथे पे या कहीं पे जाके मार के आता है। बेचारा एक बंदा था, हमारा बंदा है, उसको यहाँ पे खून निकाल दिया था चोंच मार के। हमारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, पता नहीं शायद वो हमसे डरता हो यू नेवर नो। यहाँ पे हमारे ऑफिस में ना इन लोगों ने एक हार्ड हैट रखी हुई है, उसके ऊपर पीछे 1-2 बिल्ली, जानवर और भूत का लगाया हुआ है कि भाई जो भी बंदा नीचे आता है ना वो हैट पहनता है फिर ही नीचे आता है। उन लोग को इतना डर लगता है। दिखाता हूँ मैं आपको ऊपर जल्दी कौन सी हैट रखी है इन लोगों ने। हैट है, जो भी बंदा बाहर जाता है ये हैट पहन के बाहर जाता है कि उसको वो बर्ड सूप ना करे या मारे ना माथे आते हुए कहीं। Hello guys, the work is finished now. काम खत्म हो चुका है and it's time for us to go home, take some rest. Oh my God, look at my eyes, they're all puffy. खुल ही नहीं रही आँखें। And then I have to meet my sister. इस दी आके गए, उन्होंने थोड़ी बहुत गिफ्ट्स दी है मुझे। मैं आपको रात को चल के दिखाऊंगा। अभी मैं जिम के लिए बहुत लेट हूँ, तो I'll take off for gym right now and then I'll see you in the gym. Take care, bye. Hello guys, the gym is over. It's time for us to go buy some food. So I wanted to eat tandoori chicken as always because I think it's healthy. So I'll go to Rod's Corner and then buy tandoori chicken from there and then go home, shower, eat. Till the time I go do that, do one thing. If you haven't subscribe my channel, please like, share and comment. Thank you for doing that and then I'll see you guys in a bit. Take care. मिल जाता है तो ठीक ही है। चलो हम ऑर्डर करते हैं जाके। हाय, कैन आई गेट 2 पीस ऑफ तंदूरी चिकन प्लीज? ठीक है, तो भाई तंदूरी चिकन ले लिया। टाइम फॉर अस टू गो होम, टेक शावर। घर चलते हैं, शावर लेते हैं, भगवान जी की पूजा करते हैं और आपको गिफ्ट भी दिखानी है। हम आपको गिफ्ट दिखाते हैं कि आज मनशा दी ने हमको क्या दिया है।
तो दिखाते हैं एंड देन I'll see you. हाँ, take care. So hello guys, I'm back. नहा लिया है हम लोगों ने. We have already had a shower. Everything is done and till the time our food gets reheated, I'm eating the same food like जो परसों हमने we made paneer bhurji and roti and rice. I'm eating that with I bought this tandoori chicken from Raj Corner. I'll eat that and get some gains. But we were talking in the morning about Bhai dooj festival, in which sister calls their brother to their home and cooks them beautiful meal, gives them gifts, and in return brother asks for their blessings. And one of my sister was here. She brought some very good gifts for me. I'll show you what she bought. So she gave me 2 gifts. So one is this one. The other gift she gave me, this is the like this is the very good one. I'm telling you, this is the best one. So this one, I can't if you can see that. I'll put the photo of this one as well. So this is, in this one she has got मूंगफली. I don't know what it is called in English, भाई आपको नहीं पता इतना. So in Hindi we say, oh, it's peanuts. I know that. So it's peanuts. We got some Kit Kats, almonds, Oreo biscuits, and I don't know what is this called in English. I got some cashews and some Snickers. So I think this, look at it if you can see. Ooh, beautiful. ये हमारा खाना, ये तंदूरी चिकन में वहाँ से लेके आया था. This one piece is for $4 and उसके साथ एक चटनी भी ये लोग फ्री देते हैं. दाल, रोटी, चावल और ये परसों की पनीर भुर्जी पड़ गई, वो खा लेंगे. I'll go eat and then I'll see you guys tomorrow. Take care.